तो फाइनली भाई हमारा पराठा भाई, तो चलते हैं भाई सबके पास से पता करते हैं भाई कोई तो हमारे में भाई हमारा कोई चैलेंजर भाई, ये असली करनी होगी भाई, चैलेंज का असूल है। एंड कौन है ये लोग? अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों हम लेकर आए थे पाकिस्तान का सबसे बड़ा समोसा जो था 5 kg का। उसके बाद हम लेकर आए थे भाई पाकिस्तान की सबसे बड़ी जलेबी जो एक ही पीस था, वो थी 2 kg की। तो आज हम लेकर आ रहे हैं भाई पाकिस्तान का सबसे बड़ा पराठा जो कि ईटिंग फूड चैलेंज होने वाला है। तो हम करवाएंगे ये चैलेंज लोगों के दरमियान में। तो चलते हैं जाकर पराठे वाले की शॉप पे, हमारा पराठा तैयार हुआ है या नहीं। जब तक आप कीजिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब। हम मिलते हैं पराठे के साथ। तो फाइनली हमारा भाई पराठे का भाई कारीगर भाई सेटिंग कर रहा है, अभी बनाएगा, फिर इंशाल्लाह इतना बड़ा पराठा भी बनवाएंगे। अगर आप लोग चाहते हैं कि हम इतनी बड़ी प्राण जितना पराठा बनाए तो कमेंट बॉक्स में हमें लाजमी बताना भाई, पूरी प्राण जितना पराठा बनवाएंगे। तो फाइनली भाई हमारा पराठा भाई तवे पे आ चुका है, देखते हैं कितनी देर में पकेगा। बड़े बड़े पराठे आ चुके हैं भाई ईटिंग फूड चैलेंज के लिए। तो पमाइश कर लेते हैं भाई कितना बड़ा साइज है। अबे भाई 2 फीट का साइज है भाई, गुलाई के अंदर 2 फीट से भी ज्यादा है। और ये वाला ये भी 2 फीट के है भाई। अभी करवाने वाले हम इसका चैलेंज, और ये लेके जाएंगे हम बाहर रोड पे। आप लोगों को पता है कि हम यहाँ चैलेंज नहीं करते भाई, रोड पे करते हैं। तो चलते हैं अपने रोड की तरफ भाई। अच्छा, रोड की तरफ निकल पड़े हैं भाई, देखते हैं हमारा शिकार आज कौन बनने वाला है। चलो भाई फाइनली भाई हम आ चुके हैं बाजार में भाई। हमारा कोई चैलेंजर भाई, ये ऐसा पराठा है भाई पैसे भी देगा और खाने वाले को बहुत सारे पैसे मिलेंगे। मैं नहीं मानता। पता करते हैं भाई, चलो भाई खाना भाई पराठा, ये ऐसा पराठा पैसे देगा भाई, पैसे भाई पैसे देने के लिए हम आ चुके हैं मार्केट में। कोई तो हमें शिकारी मिलेगा भाई। यार खा लो यार, अच्छा है यार पराठा ही तो है। नहीं। तो भाई हम आ चुके हैं कपड़े वाली की शॉप पे भाई, ये पराठा लेके आए हैं आप लोगों के लिए भाई। एक बंदे ने खाना, पैसे भी दूंगा खाने वाले को। सोच लो 1000 रुपए इनाम दूंगा, जो हारेगा उसको सजा भी दी जाएगी। नहीं चलो भाई चलो चलो। तो फाइनली भाई बाजार में था, हमें कोई भी नहीं मिला। अभी हम जा रहे हैं अपने रोड पे, और ये पराठा ऐसा पराठा जो पैसे देता है भाई सबको, तो पैसे बांटने जा रहे हैं भाई। चलो भाई चलो। तो फाइनली भाई रोड पे तो कोई 2 बंदे मिलेंगे ना हमें ये पराठे खाने के लिए। तो देखते हैं कौन खाएगा। फाइनली दोस्तों हमें चाहिए 2 बंदे, क्योंकि हमारे पास है 2 पराठे। और ये जो पराठों को करेगा खत्म उसको देंगे हम 1000 रुपए का इनाम, और जो नहीं खत्म कर सकता उसके लिए होगी सजा। तो ढूंढते हैं 2 बंदे भाई। आजा यार पराठा खा ले, आजा, बड़ा है VIP है, घर का बना हुआ है, पैसे दूंगा। नहीं। तो चलते हैं भाई सबके पास से पता करते हैं भाई कोई तो हमारा ये पराठा खाएगा भाई। समोसे काम है, खा ले पराठा। आप कर लो। है आप क्या कर लो, पूरा खाना। हाँ भाई भाई हमारा एक यूट्यूबर मिल चुका है, इसको देते हैं भाई। ओसिन भाई नहीं भाई फनी पे वीडियोस बनाते हैं तो भाई खा लो यार। नहीं भाई, क्यों आपका काम नहीं है भाई? इतने बड़े बड़ी चीजें बनवाते हैं, हम कोई खाने वाले नहीं मिलता हमें यार। क्या फायदा, इतनी बड़ी चीजें, पाकिस्तान की सबसे बड़ी चीजें बनवा लेते हैं हम भाई। खाना है पराठा खा ले। खाओ यार, पैसे जीतो, खाओ भाई पैसे वाले भी हैं, फ्री का पराठा पैसे वाला भाई। खाना भाई, पैसे भी दूंगा भाई। हाथ बांध रहा हो तो ये क्या हो रहा है भाई? ये क्या हो रहा है? ये बहुत अजीब हो रहा है भाई। काऊ काऊ भाई आपके लिए पराठा है, पराठा भाई खाने के लिए, पैसे भी दूंगा। हाँ पैसे भी दूंगा यार, खा ले यार। काऊ हेलो भैया, पराठा पराठा पैसे दे दूं, पराठा खाने पैसे दे दूं, पैसे आओ आओ भाई पराठा खाएंगे पैसे दूंगा। आया एक बंदा अभी पीछे हट जाओ भाई। ये क्या है भाई? भाई ये पराठा है, अच्छा, जो इसे खाएगा उसे 1000 रुपए इनाम मिलेगा, पूरा 1000 रुपए। मैं नहीं मानता। एक बंदे का कॉल आई है, कह रहा भाई हम खाएंगे, हम उसके पास जा रहे हैं भाई। चलो भाई चलो। फाइनली भाई हमें रिजवान मिल चुका है, ठीक है ना। तो एक बंदा मिल चुका, दूसरे बंदे की कोशिश जारी है भाई। दूसरा बंदा ढूंढो भाई। तो एक बंदा दूसरा बंदे को लेने गया है भाई, देखते हैं वो कितनी देर में आएगा। तो फाइनली भाई मेरे 2 जो भाई शेर आ चुके हैं इस पराठे को खत्म करने के लिए, ठीक है ना। एक है रिजवान और एक है हमजा। इनको देंगे हम 3.5 मिनट का टाइम। 3.5 मिनट का टाइम दिया जाएगा, बाद में हम देखेंगे चांस देना चाहिए है नहीं। तो ठीक है ना, 3.5 में करना है खत्म। तो 1000 रुपए का दिया जाएगा इनाम। सजा ये होगा इनाम, ये होगी सजा। 3 बार बोलना पड़ेगा, मैं पागल हो चुका हूँ।
वीडियो के आगे 3 बार बोलना पड़ेगा मैं पागल हो चुका हूँ, और 10 बार उठ बैठ भी करनी पड़ेगी। ये होगी सजा, जीतने वाले को 1000 रुपए का इनाम है। तो फाइनली भाई हमारा चैलेंज जो शुरू हो रहा है हमजा और रिजवान का, 1 2 3 गो, स्टार्ट हो चुका है भाई, स्टार्ट हो चुका है भाई। 3 मिनट का टाइम होगा भाई, माशाल्लाह से एंड तक जबान खाली करनी होगी भाई, चैलेंज का असूल है, एंड तक जबान खाली होगी। खाने दो भाई, खाने दो, इजी होके खाने दो भाई, इजी होके खाने दो भाई। तो आप कीजिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब, हम लेकर आएंगे इससे भी बड़ा पराठे का चैलेंज, वो बहुत बड़ा पराठा होगा भाई। टाइम सिर्फ 3.5 मिनट का है भाई इन दोनों के पास। भाई दबा के खाओ, चांस भी देंगे, अगर हमने देखा तो भाई चांस भी देंगे भाई। खाओ भाई, खींचो खींचो मुलेर। आप लोग बताएं भाई हमजा जीतेगा या रिजवान? हमजा। अभी बहुत टाइम पड़ा भाई, 2.5 मिनट का टाइम है, बहुत टाइम पड़ा भाई। भाई बोतल खोल, बोतल खोल जल्दी कर भाई। ये लो ये बोतल भी है रखी है भाई, पानी भी है भाई, बोतल भी है, पी सकते हैं भाई, पहले पानी पी लो भाई। चांस देंगे हम इन दोनों को, एंड में चांस देंगे, खाने का चांस देंगे इन दोनों को। पेट पर पुत्र जीतता वैसे नहीं, पेट पर दे जल्दी जल्दी। हमजा ने अद्धा खा लिया भाई। थोड़ा पीछे हट जा बेटा, थोड़ा पीछे हट। हाँ। तो भाई 1.5 मिनट का टाइम बच चुका है इनके पास, 1.5 मिनट का भाई। इस हिसाब से जैसे खा रहा है ना भाई हमजा, खींच ला है हमजा भाई। भाई रिजवान का काम नहीं है भाई, भाई आधा मिनट जो है ना और बढ़ा रहे हैं, 4 मिनट पूरे कर रहे हैं भाई इनके, 4 मिनट पूरे कर रहे हैं भाई। बोतल भी है, पानी भी है, बोतल भी है, पानी भी है, जो मर्जी खा लो भाई। भाई जाए नहीं करना, जल्दी जल्दी। अभी 1.5 मिनट पूरा बचा हुआ भाई, 1.5 मिनट का टाइम है भाई। देंगे देंगे, देख के देंगे, अभी टाइम बढ़ा दिया भाई 30 इंच का, 4 मिनट पूरा कर दिया हमने भाई। जो हारेगा ना उसको सजा भी है सबके बीच में, ये भी याद रखो। पूरा 1 मिनट है, पूरा 1 मिनट का टाइम है। माशाल्लाह से देखे भाई हमजा पूरा से आधा भाई खत्म कर चुका है भाई। उन्हें बोतल भी ले भाई, इनको 15 सेकंड में और एक्स्ट्रा दे रहा हूँ भाई, 4.25 मिनट हो चुके हैं भाई, 4.25 मिनट। थोड़ा पीछे हो गया भाई, थोड़ा पीछे हो गया, वीडियो नहीं सही बन रही। टाइम बढ़ा दिया, 4.25 मिनट का कर दिया। 4.25 मिनट बहुत टाइम दे दिया, 4.5 कर दूंगा बाद में। 4 होने वाले हैं भाई। भाई बोतल भी तो है, हम 4.5 भी कर सकते हैं भाई टाइम, हाँ लेकिन टाइम देख के हम 4.5 भी कर सकते हैं भाई। ये बनता तो भाई बहुत भाई, इसका तो काम ही नहीं है, तो पूरी सजा मिलेगी इसे तो टाइट करके। लेकिन हमजा भाई बोतल पी ले हमजा भाई, 15 सेकंड का इजाफा मैंने और कर दिया, पूरे 4.5 मिनट हो चुके हैं भाई, पूरे 4.5 मिनट मैंने दे दिए भाई इनको। अब कोई टाइम लिमिट की वो नहीं होगी भाई। 7 6 5 4 3 2 1 स्टॉप। तो फाइनली भाई हमजा ने खाया भाई 3 हिस्से माशाल्लाह से पराठे के, इस बंदे ने खाया भाई 1 हिस्सा खा चुका है, ज्यादा नहीं खा सका। तो हमने फैसला किया भाई हमजा जो है ना विनर है, लेकिन इसके लिए सजा नहीं है, कोई इनाम भी नहीं है, क्योंकि फाइनल करने का इनाम था भाई, क्योंकि आधे का इनाम नहीं था, तो यह है सजा वाला। तो अभी क्या सजा थी भाई?
3 बार बोलना है मैं पागल हो चुका हूँ, फिर 10 बार करनी है उठ बैठ। तो ये आपने करना है भाई। शुरू कर, थोड़ा पीछे हो गए भाई, शुरू कर भाई। मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ, मैं पागल हूँ। उठ बैठ भी करनी है भाई। 1 2 3 तो फाइनली दोस्तों हमारा आज का चैलेंज हो चुका है कंप्लीट। मिलते हैं अभी इंशाल्लाह ऐसे ही नए चैलेंज के साथ, बड़े वाली चैलेंज के साथ। अगर आप लोग कोई हमें मशवरा देना चाहे तो कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, फिर हम वो वाला चैलेंज भी करेंगे। अभी दीजिए इजाजत, मिलते हैं, अल्लाह हाफिज।